हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल यूथ इंडियन पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, हरियाणा में कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी में क्लर्क की बहुत बड़ी भर्ती निकली है। करीब 7-8 सालों के बाद ही ये वैकेंसी निकली है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट इस कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी से रिलेटेड क्लर्क की भर्ती का इंतजार कर रहे थे। तो दोस्तों, 198 पदों पर यह भर्ती है। आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक प्रोवाइड किया हुआ है, आप ये वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ऑनलाइन एप्लीकेशन भरने की जो तिथि स्टार्ट है 9/4/2019, यानी 9 अप्रैल से आप आवेदन कर सकते हैं और 15 मई तक आप आवेदन करेंगे, यानी 9 से शुरू होकर 15 को ख़त्म होगी आवेदन प्रक्रिया। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया करनी है दोस्तों। और दोस्तों, कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। जनरल की 66 है, एससी की 32, बीसीए की 26, बीसीबी की 14, ईडब्ल्यूएस की 18, ईएसएम के आप देख सकते हैं अलग अलग कैटेगरी की अलग अलग पोस्ट है। टोटली 198 पोस्ट है। दोस्तों, जनरल कैटेगरी की फ़ीस कटेगी। ये देखिएगा, फ़ीस कटने का प्रोसीजर देखिएगा। महंगा है, लेकिन दोस्तों ये वैकेंसी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 1200 रुपये जनरल कैटेगरी की, या अदर स्टेट के जो कैंडिडेट हैं उनकी 1200 लगेगी, चाहे किसी कैटेगरी में आते हो अदर स्टेट के कैंडिडेट। और जर्नल फीमेल जो हरियाणा से संबंधित है 600 रुपये कटेगी। मेल एंड फीमेल 80 बीसीए जो हरियाणा के हैं, ईडब्ल्यूएस उनकी 300 रुपये, और पीडब्ल्यूडी वालों की दोस्तों नो चार्जेज है। और दोस्तों, इसके लिए आयु सीमा 18 से 50 वर्ष होनी चाहिए। पे स्केल आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा पे स्केल है, 19,900 से लेकर 63,200 प्लस में 40 स्पेशल पे। और दोस्तों, योग्यता ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, मैट्रिक, साथ में हिंदी और संस्कृत का ज्ञान कैंडिडेट को होना चाहिए। दोस्तों, ग्रेजुएशन लेवल पे ये भर्ती है। टाइपिंग टेस्ट होगा इसमें, पहले टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद रिटन टेस्ट होगा। दोस्तों, ये ध्यान देना है। दोस्तों, ध्यान देना कि पहले टाइपिंग टेस्ट होगा, टाइपिंग टेस्ट के बाद रिटन टेस्ट होगा। और दोस्तों, टाइपिंग स्पीड देखिएगा 30 वर्ड पर मिनट इंग्लिश। ये देखिएगा, टाइपिंग स्पीड देखिएगा 30 मिनट प्रति वर्ड होनी चाहिए, प्रति मिनट होनी चाहिए 30 वर्ड्स, आप देख सकते हैं। टाइपिंग टेस्ट होगा दोस्तों, टोटल मार्क्स 30 नंबर का। कंप्यूटर ऑपरेशन एंड एप्लीकेशन टेस्ट होगा 20 नंबर का। एटीट्यूड टेस्ट होगा 30 नंबर का। और एकेडमिक क्वालिफिकेशन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 20 नंबर से रिगार्डिंग है। और दोस्तों, टोटल बनता है 100 नंबर के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट निर्धारित की जाएगी और आपको तत्काल ज्वाइनिंग पर लगा देंगे। दोस्तों, ये बिल्कुल फास्ट भर्ती होने वाली है। टाइपिंग टेस्ट देख सकते हैं आपको दोस्तों, अलग अलग दिखाया गया है। 30 वर्ड प्रति मिनट होगा। WPM 600 वर्ड्स आपको टाइप करने होंगे 10 मिनट में। आप देख सकते हैं 10 मिनट का टाइम मिलेगा आपको। और कंप्यूटर के रिगार्डिंग जो टेस्ट होना है वो 40 मिनट का होगा, और मार्क्स होंगे 20, और पास मार्क्स होंगे 8 यानी 8। और दोस्तों, जो रिटन टेस्ट होगा 60 मिनट का होगा, 30 नंबर का। पास मार्क्स 12 होने ज़रूरी हैं। और इसमें जनरल इंग्लिश 20 नंबर की 20 क्वेश्चन आएंगे 10 नंबर के। न्यूमेरिकल यानी संख्या संबंधित जो होता है रीजनिंग, उसके रिगार्डिंग 20 क्वेश्चन आएंगे 10 नंबर के। रीजनिंग आएगी 20 क्वेश्चन 10 नंबर की, टोटल हो जाता है 60, और मार्क्स हो जाते हैं 30। तो दोस्तों, आपने अच्छे प्रकार से हमारे इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, किसी प्रकार की यदि कोई दिक्कत है तो कमेंट कर सकते हैं। इसी तरह की हम वीडियो निकालते रहेंगे। हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर करें। और दोस्तों, आने वाले दिनों में हम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो निकालने वाले हैं। तो दोस्तों, धन्यवाद। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी।